तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम की ये वीडियो देखो, उसके बाद फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। रुको जरा। ये सब क्या देखना पड़ रहा है। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। तो चलिए शुरू करते हैं। घंटों का काम मिनटों में। अच्छा। लेडीज के लिए नया जुगाड़। लगता है भाई की शादी हो गई है। सही पकड़े हैं। वो सब ठीक है पर कपड़े ठीक से नहीं धुले।